जय श्री राम मित्रों, मैं इस समय चाइना में हूँ और मैं मैगलेव ट्रेन के अंदर हूँ। मैगलेव ट्रेन जापान में है और चाइना में है। ये चुंबकीय ट्रेन है। ये चुंबक पे चलती है और ये चुंबक से 1 फुट के करीब लगभग ऊपर उठ के चलती है, जिसकी गति 430 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है। मैंने चाइना में आके पाया कि चाइना में और जापान में ही ये ट्रेन क्यों कामयाब है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी लव जिहादी नहीं है, कोई भी आतंकवादी जिहादी नहीं है, किसी भी तरीके का जिहाद यहाँ नहीं है। यहाँ इतनी सख्ताई है, मतलब मैंने यहाँ ना तो कोई मस्जिद देखी, ना मैंने कोई मदरसा देखा, ना कहीं पे कोई लाउड स्पीकर देखा। तो यहाँ की व्यवस्था बड़ी अच्छी है। मैं चाहूँगा पूरे संसार में जैसे चाइना में व्यवस्था है, इस तरह की व्यवस्था हो जाए तो पूरा संसार, मैं कहूँगा कि पूरा संसार विकास करेगा। सोचिएगा इस विषय पे। धन्यवाद। भारत माता की जय। जय श्री राम।